हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज शर्मनी का एक ट्रेन स्टेशन। अभी जैसे ही कोई ट्रेन आएगी मैं आपको दिखाऊंगा। बट देखिए चेयर्स कितना क्लीन और अच्छा सा पड़ा हुआ है। जिसको भी ट्रेन से यात्रा करनी हो यहाँ पे आके बैठ सकता है और वो अपनी ट्रेन का इंतज़ार कर सकता है। और अभी देखिए सुबह का 6 बजा हुआ है। यहाँ पे धूप बस निकलने वाली है और ट्रेन जैसे ही आती है यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि वो किस तरीके से होती है और लोग उसमें किस तरीके से बैठते हैं।